बर्तमान बड़ खबर 13 जिले में प्रबल बर्षिब सतर्क कराइले एसआरसी। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आपण देखुंती नरसिमा क्रिएशंस प्रेजेंट। तेज आज भिडियो रे कौन रही पाणीपागर डिटेल्स इनफॉरमेशन आपण मैंने जानीपर। तेज आपण मैंने जाना पूर्व वीडियो गोटे लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांगसाथी मानक वीडियो शेयर करनी। जदि फ्रेंड्स आपण मैंने आमर ये चैनल नुआ ही वीडियो देखुं पूर्व केबे आमर ये चैनल को सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुआ बेल आइकन को बजाय रखिथांतु। आज राज्य विभिन्न जिले में वर्षा आशंका रही। सुंदरगढ़, देवगढ़, झारसुगुड़ा, केन्दुझर, मयूरभंज, बालेश्वर और अनुगुल में प्रबल वर्षा संभावना थिबा बेले सोमवार सुंदरगढ़, केन्दुझर, मयूरभंज, जाजपुर, बालेश्वर, भद्रक, कलाहांडी, कोरापुट एवं रायगड़ा जिलार गोटे कि दुईटी स्थान में हल्का वर्षा कि मध्यम धरण वर्षा सहित वज्रपात होवार संभावना सह कालबैशाखीर संभावना रही समस्त जिलापाई येलो वार्निंग जारी करिछि पाणीपाग विभाग। तेज आसंता 2-3 दिन पर्यंत राज्यर विभिन्न जिले में बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा संभावना रही। अनेक स्थान में आकाश मेघाच्छन्न रहिबा सह वज्रपात वर्षा हेबो। उपकूल ओडिशा रे आंशिक मेघाच्छन्न रहिबो। भुवनेश्वर में आकाश मेघाच्छन्न रहिबा सह तापमात्रा 38 डिग्री पाखापाखि रहिबो। गत 24 घंटे मालकानगिरी रे सर्वोच्च तापमात्रा 49.0 डिग्री रेकर्ड होइथिबा बेले भुवनेश्वर में पारद 38.9 डिग्री सेल्सियस रेकर्ड होइछि। बाकी स्थान में तापमात्रा स्वाभाविक थिबा पाणीपाग केन्द्र पक्षरु प्रदत्त सूचना प्रकाश पाइछि। तेज आपण मैंने केउ जिलूर वीडियो देखुंती आमको निहाती कमेंट करंतु एवं आपण मानक जिले में पाणीपागर स्थिति केउ भड़ी रही आमको निहाती जणा। आगको पाणीपागर अधिक डिटेल्स इनफॉरमेशन पाई आम चैनल सहित जोड़ी ही रहंतु। तो पुणी देखा आगामी को नुआ वीडियो रे। से पर्यंत थैंक यू, टेक केयर, जय जगन्नाथ, जय भारत।